भारतीय रियासत राजस्थान के सरहदी शहर जैसलमेर में एक फौजी मशक के दौरान 3 मिसाइल मिसफायर हुए, जिनमें 2 का मलबा मिल चुका है, जबकि तीसरे मिसाइल के मलबे की तलाश जारी है। ये तीनों मिसाइल पोखरान के फील्ड फायरिंग रेंज से मिसफायर हुए। ये तीनों सरफेस टू एयर मिसाइल हैं और हुकाम के मुताबिक ये तकनीकी गलती की वजह से मिसफायर हुए हैं। तीनों मिसाइल आउट ऑफ रेंज होने के बाद राजस्थान के मुख्तलिफ देहात में जोरदार धमाकों के साथ गिरे। हुकाम के मुताबिक अभी तक किसी जानी नुकसान की इतला मौसूल नहीं हुई है। इंडियन डिफेंस मिनिस्ट्री के तर्जमान के मुताबिक मिसाइल के मिसफायर के काज़ जानने के लिए इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी गई है।